अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे भाइयों और बहनों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हम आपको अपने हर्बल हकीम हेल्थ टिप्स चैनल में खुशामदीद कहते हैं। आप अपने और अपने प्यारों की रहनुमाई के लिए हमारी हर वीडियो को मुकम्मल गौर से देखें ताकि आप इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। अब हम आपको वीडियो के बकिया हिस्से में अपनी बनाई गई देसी अद्वियात दिखाएंगे।